ये देखो, बच्चे लोग सब बस एक जगह पे सो रहा है। तो चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। हमारी लाइफ में पहली बार हम सब मिलके एक जगह पे सो रहा है। कितना मजा आ रहा है, बोल। हाँ गौरव दीदी, तुम एकदम ठीक कह रही हो। मुझे तो माँ के छोड़ के सोने में बहुत डर लगता है, फिर भी मैं तुम लोगों के साथ सोया हूँ। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे भी तो बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे तो रात में अकेले सोने में बहुत डर लगता है, इसलिए मैंने तुम लोगों की माँ बाबा को बोलकर तुम लोगों को भी यहाँ पर बुलाया है, जैसे मुझे नहीं डर लगे इसलिए। राधा, तुझे इतना डर लगता है? हम लोगों को तो पता ही नहीं था। तू इतना डरता है? टीना, तू ऐसा कह रहा है कि तुझे डर ही नहीं लगता है? तुझे तो इतना ही डर लगता है कि तू रात में अकेले बाथरूम में नहीं जा पाता है। तेरे मम्मी पापा को साथ ले जाना पड़ता है तुझको। तू जानता है टीना, हमारे घर के पीछे जो पेड़ है ना, रात को चुड़ैल रहता है। गौरी दीदी, तुम मुझे क्यों डरा रही हो? मुझे चुड़ैल से बहुत डर लगता है। मैं रात को चुड़ैल के डर से बाहर ही नहीं निकल पाता हूँ। मुझे मत डराना। ए राधा, देख देख, चुड़ैल के नाम से टीना कितनी डर रहा है। सुनना रिया, मैंने सुना था चुड़ैल एक बार तेरे को पकड़ लिया था। ये क्या सच है? छोड़ ना वो सब पुरानी बात, मुझे तो याद ही नहीं है क्या हुआ था। पर मेरा दादी कहता है कभी-कभी कि मुझे एक बार चुड़ैल ने पकड़ा था। मैंने सुना है चुड़ैल भूत जो होता है ना, वो बहुत डरावना होता है। कभी-कभी लोगों को पीट देता है। ये सुनो ना फ्रेंड्स, इतनी रात को चुड़ैल की बात मत करो, मुझे बहुत डर लग रहा है। ये सुनो ना, मुझे तो डर लग रहा है कि दिया को फिर से चुड़ैल ना पकड़ ले। ठीक है, मुझे अगर चुड़ैल ने पकड़ा तो पहले मैं टीना तुझको ही मैं पकड़ूंगा, उसके बाद सबको। ये सुनो ना, मुझे तो बहुत डर लग रहा है। मैं चादर लेके सो जाता हूँ। हाँ, चल हम लोग भी सो जाते हैं, बहुत रात हो गए हैं। गौरी दीदी, सुनो ना, मुझे भी थोड़ा सा पानी दीजिए ना। हाँ रिया, मैं अभी लाई हूँ, तू रुक जरा, मैं अभी ले आता हूँ। कितना अंधेरा है, बाहर तो कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है। जाता हूँ, ये तो रसोई घर आ गई हूँ। ये तो मटका है, थोड़ा पानी ले लेता हूँ पानी। कौन हो बाप, कौन खड़ा है उधर? कहाँ गए? नहीं, ये तो कोई, मुझे तो लगता है अभी यहीं पर कोई खड़ा है, पर अभी तो देखता हूँ कोई नहीं है उधर। शायद मेरा बहन होगा। जाता हूँ, पानी लेके घर जाता हूँ। क्या हुआ? बर्तन गिरा क्या? कोई है क्या वहाँ पर? जाके देखता हूँ। कोई तो नहीं है यहाँ पर, बिल्ली भी नहीं है, तो बर्तन कौन गिराया? मुझे बहुत डर लग रहा है। अब जल्दी घर चले जाता हूँ, मुझे बहुत डर लग रहा है। चुड़ैल आ गया है इधर, मैं भागता हूँ। मुझे तो लगता है रसोई घर पे कोई तो था। मुझे में इतना भी भूल नहीं होता है। मैंने देखा था किसी को, पर कहाँ गया? तुम्हारा पानी ले लो। हाँ गौरी दीदी, दे दो, मैं पी लेता हूँ। जल्दी सो जाता हूँ, मुझे बहुत डर लग रहा है। चादर ओढ़ के सो जाता हूँ। चादर कौन फेंक रहा है? इतना नीचे क्यों जा रहा है चादर? तूने चादर लात मार के गिरा दी ना? हाँ, मुझे तो बहुत ठंड लग रहा है। नहीं रे, मैंने तो नहीं गिराया, चादर अपने आप ही नीचे चला गया। ठीक है, चादर फिर से लेके सो जाता हूँ हम सब। मुझे बहुत नींद आ रहा है, मैं सो जाता हूँ। फिर से कौन चादर लात मार के गिरा दी? मुझे तो बहुत
टीना, दिया दिया, सब सो जाओ, शरारत मत करो इतनी रात को, बहुत रात हो गई है, सो जाओ सो जाओ। इतना नीचे क्यों चलाया? मैं तो कितना ऊपर सोया था, सबके पाँव में चले आई क्यों मैंने? अरे टीना, तू उधर क्यों बैठा है? सो जा, बहुत रात हो गई है। सुनो ना गौरी दीदी, मैं तो ऊपर ही सोया था, कौन मेरा पाँव खींच के इधर नीचे लेकर चलाया? देखो ना, मुझे बहुत डर लग रहा है, अब लगता है चूड़े आ गए हैं इस घर में। टीना, तू ये सब क्या कह रहा है? चुड़ैल वुड़ैल नहीं होता है, सब बकवास है, तू सो जा, कुछ नहीं होगा। ठीक है, मैं फिर से सो जाता हूँ। कौन कौन मेरा पाँव खींच रहा है? कौन कौन? बचाओ बचाओ बार्बी दीदी, देखो हम दोनों को खींच कौन ले जा रहा है इधर? बचाओ बचाओ, मुझे बहुत डर लग रहा है, लगता है चुड़ैल आ गए। बार्बी दीदी, राधा राधा। ये सच में तो वो दोनों को तो कितना दूर नीचे लेके चला गया, वो दोनों तो हमारे साथ ही सोया था, अब कितना दूर चला गया, लगता है सच में आप चुड़ैल आ गया है। भागो भागो, मुझे तो बहुत डर लग रहा है, भागो भागो। कितना बच्चा है इधर, मैं सबको आज लेके चल। देखो सच में चुड़ैल आ गए हैं, मुझे तो बहुत डर रहा है, कितना डरावना चेहरा है। देखो मैं कहाँ भागूं, मुझे तो बहुत डर लग रहा है। कहाँ भागूं, भाग जा सब, भाग जा। कहाँ भाग रहे हो तुम सब? मैं आज किसी को भागने नहीं दूंगा, सबको चिबा के खाऊंगा। तो आ जाओ, मेरे पास आ जाओ, सबको आज पकड़ लूंगा मैं। किसी को नहीं छोड़ूंगा, आ जाओ मेरे अंदर, आ जाओ, मैं सबको ऊंचाई के लेके घूमूंगा। चलो मेरे साथ, चलो मेरे साथ चलो। छोड़ दो, आप लोगों को छोड़ दो, मुझे नहीं जाना है तुम्हारे साथ, छोड़ दो मुझे, छोड़ दो प्लीज, छोड़ दो, ऐसा नहीं करते, मुझे छोड़ दो, आप लोगों को छोड़ दो, माफ कर दो, हम लोग क्या गलती कर दिया तुम्हारे, ऐसा कर रहे हो, छोड़ दो। बचाओ मुझे, बचाओ मुझे, बचाओ, छोड़ दो, मुझे नहीं जाना है तुम्हारे साथ, छोड़ दो मुझे, छोड़ दो। क्या हुआ गौरी दीदी, तुम इतना चिल्ला क्यों रही हो? उठ जाओ, क्या हुआ? ये देखो हम लोग तुम्हारे साथ हैं। हाँ गौरी दीदी, तुम इतना चिल्ला क्यों रही हो? उठ जाओ, तुमने कोई बुरा सपना देखा क्या? हाँ राधा, तू ठीक कह रहा है, मैं एक भयानक चुड़ैल का सपना देखा, इसलिए मैंने डर गया है। हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो पर। अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और लाइक कमेंट सब करना।